ऐसे जानवर जिन पर सांप के जहर का बिल्कुल भी असर नहीं होता है। नंबर 1, हेजहॉग। यह दिखने में तो बहुत ही प्यारा लगता है, लेकिन इसकी जो स्किन है वह बाहर से कांटों से भरी होती है, इसलिए सांप अगर इन्हें बाइट करता है तो इन्हें कुछ भी नहीं होता है। नंबर 2, हनी बेजे। यह काफी गुस्सैल स्वभाव के होते हैं। यह किसी भी जानवर से लड़ने से नहीं कतराते हैं, इसलिए इसे दुनिया का निडर जानवर भी कहा जाता है। और अगर बात की जाए सांप के जहर की, तो इस पर इसका कोई भी असर नहीं होता है। नंबर 3, नेवला। अगर आप सांप के सबसे बड़े दुश्मन की बात करें तो वह नेवला है। लड़ाई के दौरान यह अपनी जबरदस्त फुर्ती से सांप से हमले से बच जाता है और साथ ही में अपने फरों को काफी सख्त भी कर लेता है, जिसकी वजह से इस पर सांप के जहर का कोई भी असर नहीं होता है। अगर आपने सांप और नेवले की लड़ाई को देखा है तो कमेंट जरूर करें।